तो आज फंस गई थी ट्राली गड्ढे में। ऊपर से मौसम भी हो रहा था बहुत ही ज़्यादा ख़राब। तो सुबह सुबह देखा मौसम बहुत अच्छा हो रहा था और ये जो ख़राब ट्रैक्टर था इसको भी टोचन करके चला लिया और फिर हम चले गए घूमने के लिए। जो भी हमने देखा कि हमारी ट्राली गड्ढे में फंस गई थी, उसके बाद फिर इसको निकाल के हम चले गए मेदपुर की तरफ सामान लेने। और भाई ये है मेदपुर का बीज बाज़ार। इसके बाद फिर हमने जितना भी ज़रूरत का सामान था सब लेके हम निकल गए घर की तरफ, जहाँ पे देखा बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही थी। इसके बाद फिर घर पे जाके हम खाना पीना करके मिलते हैं अगले ब्लॉग में।